आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में मैसेंजर पर नोटिफिकेशन या फिर मैसेंजर पर मैसेज आने पर साउंड नहीं आता है, नोटिफिकेशन आने पर कोई आवाज़ नहीं आती है, तो मैसेंजर की इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे आप इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। उसके बाद नीचे आइए, नीचे आने के बाद ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है, तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए और नीचे स्क्रॉल करने पर इस तरीके से यहाँ पे मैसेंजर आएगा, तो मैसेंजर पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब ऐसा पेज आएगा। तो यहाँ पे आने के बाद नीचे आइए, नीचे आकर आएगा नोटिफिकेशन, तो नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन। तो अगर आपका ये ऑफ़ है तो इसे ऑन करिए। इसे ऑन करने के बाद ये जो नीचे सारे ऑप्शन आ रहे हैं ये सारे चालू करिए। इसी तरीके से ये सारे ऑप्शन ऑन करने के बाद बैक आ जाइए और अब सेटिंग में ऊपर आएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस तरीके से। तो इस पर क्लिक करिए और उसके बाद नीचे आइए, नीचे आकर आएगा DND यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब मोड। अगर आपका ये ऑन है तो इसे बंद करिए और अब इसे बंद करने के बाद चेक करिए मैसेंजर पर नोटिफिकेशन या फिर मैसेज आने का साउंड आ रहा है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।